सो गाइज आज हम डिस्कस करेंगे फोर्ड और फार्म ट्रैक ट्रैक्टर्स के स्टीयरिंग के बारे में। सो चाहे वो ट्रैक्टर पावर स्टीयरिंग हो, जैसे आप मोटर और ब्रैकेट में लगा के ऊपर से शाफ्ट असेंबली लगाते हैं, पावर स्टीयरिंग शाफ्ट, या फिर आपकी स्टीयरिंग असेंबली हो जो फोर्ड 3600 ट्रैक्टर्स में आती थी, उन दोनों में ही हमारे सुखो के जेन्युइन स्टीयरिंग व्हील्स लग सकते हैं। सो वही हम आज इस वीडियो में देखेंगे। सो ये स्टीयरिंग है विदाउट नॉब, डिजी ट्रैक और फार्म ट्रैक का। ये विद नॉब, हमारे पास ओरिजिनल स्टीयरिंग नॉब्स, पावर स्टीयरिंग का सारा सामान, ब्रैकेट और हर चीज़ ओरिजिनल मिल जाती है। और हम ट्राई करेंगे फार्म ट्रैक का स्टीयरिंग व्हील पावर स्टीयरिंग शाफ्ट पे, जिसे पावर स्टीयरिंग कॉलम भी बोलते हैं। और यही सेम चीज़ हम आपको फोर्ड 3600 की जेन्युइन स्टीयरिंग असेंबली के साथ भी करके दिखाएंगे, जो कि है ये। सो ये है नॉन पावर स्टीयरिंग असेंबली विद पुराना वाला 3600 का स्टीयरिंग व्हील। सो अब हम इसको इस पे से रिमूव करेंगे और दिखाएंगे नए स्टीयरिंग व्हील के साथ ये असेंबली कितनी सुंदर लगती है। सो ये विदाउट नॉब सॉफ्ट स्टीयरिंग व्हील सुखो का, परफेक्ट। अब इसको रिमूव करके हम विद नॉब सॉफ्ट स्टीयरिंग व्हील लगाएंगे, जेन्युइन वाला। देयर यू गो। सो एज यू कैन सी, नॉब से काफ़ी अच्छा रहता है स्टीयरिंग व्हील को यूज़ करना। एंड लास्ट हम फार्म ट्रैक वाला स्टीयरिंग व्हील लगाएंगे स्टीयरिंग असेंबली में। सो जैसा आप देख सकते हैं, सुखो के 8 स्टीयरिंग व्हील्स हैं जो इस वीडियो के एंड में आप देख पाओगे, और वो कोई भी किसी भी एस्कॉर्ट्स के, फोर्ड, फार्म ट्रैक, पावर ट्रैक, किसी भी ट्रैक्टर पे लगा सकते हैं। और डोंट फॉरगेट टू विजिट www.sukho.in फॉर सारे ही फोर्ड के, फार्म ट्रैक के और पावर ट्रैक के पार्ट्स के लिए। सो आई विल रिपीट अगेन, www.sukho.in 9811011011